डिजीनेस, इसका मतलब है चक्कर आना। तो ये भी बहुत ही कॉमन साइड इफेक्ट है जो कि दवाइयों की वजह से होता है। फॉर एग्जाम्पल कफ सिरप्स, कुछ कफ सिरप्स ऐसे होते हैं जिसमें अल्कोहल का प्रेजेंस होता है और उस अल्कोहल को लेने की वजह से काफी सारे लोगों को चक्कर आने लगती है। तो ये भी एक बहुत ही कॉमन साइड इफेक्ट है जो कि दवाइयां लेने की वजह से होता है।